In the name of Allah, the most beneficent and merciful, dear students, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I am Zahid Zulfikar. In the first recording, we were discussing about the social group. Our topic was social group. And we discussed the in-group and out-group. Now we are moving ahead towards discussing the formal group. Formal group is a group which has formal organization, role and status. People have their entrance which is according to certain rules and regulation, and there is a written code of conduct for the group to function. Members are given punishment for violating the rules and regulations of the norms of the group. All the members have role to play. Characteristics of formal group: fixed rules and regulation, written rules, fixed objectives. People have formal relations. इसमें सिंपल फॉर्मल ग्रुप में ये है कि ऐसा ग्रुप जिसके अंदर आपके एंट्री और आपका एग्ज़िट और उसका दुरानिया तमाम असूल और जवाबत और रिटन डॉक्यूमेंटेशन के मुताबिक हो, दैट इज़ कॉल्ड योर फॉर्मल ग्रुप. टाइप्स ऑफ फॉर्मल ग्रुप: यूटिलिटेरियन ऑर्गेनाइजेशन लाइक लार्ज बिजनेसेस फॉर एग्जांपल generate profit for their owners and income for their employees. Normative organization: people join normative organization not for income but pursue some goal they think is morally worthwhile, sometimes called voluntary associations. They include community services. Service group such as Lion Club, Al Khidmat Foundation, Youth Organization. These are the organizations that are working in the Pakistan. Corsive organizations: membership in corsive organizations is involuntary. People are forced to join these organizations as form of punishment, like prisons or treatment. Some psychological hospitals. Origin of formal organization: formal organization date back thousands of years. Elite who controlled early empires relied on government officials to collect taxes, undertake military campaigns, and build monumental structures from the Great Wall of China to pyramids of Egypt. This is the example of the traditional formal organization. Max Weber, who was a sociologist, introduced the modern formal organization in the name of bureaucracy. What do you mean by bureaucracy? Bureaucracy is a formal organization dominated by impersonal relationship. The workers are hired on the basis of their skills and qualification. There is a clear chain of command. All members are bound to follow the written instructions. अब देखें, जो ब्यूरोक्रेसी है उसमें स्पेशलाइजेशन होती है, हायरार्की ऑफ पोजीशन होती है कि कौन अफसर है, कौन उसके मातहत है, कौन उसके मातहत है. ये सारा सिस्टम जो है वो ब्यूरोक्रेसी के अंदर मौजूद होता है. रूल्स एंड रेगुलेशन होते हैं. टेक्निकल कंपटीशन होता है. कॉम्पिटेंस होना ज़रूरी है कि आपको अपने काम में कॉम्पिटेंट होना ज़रूरी है. इम्पर्सनैलिटी, इसमें पर्सनल रिलेशनशिप नहीं होते, इसमें इम्पर्सनल रिलेशनशिप है कि आप गए हैं और अपना जो भी आपके मतलब बात है उसे आपने जाके की. फॉर्मल रिटन कम्युनिकेशन, इसमें फॉर्मल रिटन कम्युनिकेशन मौजूद होती है. इनफॉर्मल ग्रुप डिस्कस करने से पहले मैं आपको इस फॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन की ब्यूरोक्रेसी की अफादियत बता देना चाहता हूँ, और ये भी बता देना चाहता हूँ कि जो डेवलप कंट्रीज़ हैं वो क्यों तरक्की कर गई और जो अंडर डेवलप हैं जिस तरह हम हैं
या डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं, ये क्यों आज तक अंडर डेवलप हैं? उसमें मेरे मुताबिक वो ये है कि जो मैक्स वेबर ने ब्यूरोक्रेसी का कॉन्सेप्ट दिया, ये बड़ा ज़बरदस्त कॉन्सेप्ट है। इन्होंने, जब आप देखें, फ्रांस, इनकलाबी फ्रांस आया तो उसके बाद स्ट्रक्चर तब्दील हुआ, और डेवलप कंट्रीज़ के अंदर आप देखें कि जिस तरह यूरोप है, उन्होंने ब्यूरोक्रेसी का नज़रिया अडॉप्ट किया, मोनार्की को ख़त्म कर दिया। मोनार्की के ख़त्म होने से ब्यूरोक्रेसी का जो एक नज़रिया था और जो इसकी ऑर्गेनाइजेशन का सेटअप था, और वो उन्होंने अडॉप्ट किया, और उन्होंने इसको इम्पर्सनली किया। हमारे यहाँ जो ब्यूरोक्रेसी है उसके अंदर इम्पर्सनल जो इसकी करेक्टरिस्टिक्स हैं, रियल जो इसके करेक्टरिस्टिक्स हैं, उसको फॉलो नहीं किया जाता, जिसकी वजह से आज हम इसके जो सही इसका बेनिफिट है वो हम उसको हासिल करने से कासर हैं। तो अगर इसके अंदर स्पेशलाइजेशन है, फॉर एग्ज़ाम्पल, हमारे यहाँ लोग स्पेशलाइज नहीं हैं, वो सिफारिश की बिना के ऊपर उनको नौकरियां दे दी जाती हैं, जिसकी वजह से वो सिस्टम को चला ही नहीं सकते। और हायरार्की ऑफ पोजीशन है, लेकिन आप देखें कि अफसर जो हैं वो नीचे वाले अमले के साथ मिले हुए हैं, और ना अफसर काम करते हैं, मेजॉरिटी ऑफ द केसेस के अंदर आप सरकारी दफातर में जाएं ना ही उसका अमला काम करता है, रूल और रेगुलेशन को वो मानते ही नहीं। आप किसी भी सरकारी काम दफ्तर में जाएं और उनको जाके कोई रूल की बात कर दें, वो आपको आपकी बात सुनना पसंद नहीं करेंगे। और वहाँ आप सरकारी इदारों के अंदर जाके, जब तक आपके पास कोई सिफारिश ना हो, हमारे यहाँ ये इस तरह का कल्चर है बदकिस्मती से, कि वो रूल्स एंड रेगुलेशन को उस वक्त तक मानते ही नहीं है जब तक कोई आप उनके ऊपर प्रेशर ना डालें या कोई रेफरेंस ना हो, वो आपकी बात नहीं सुनते इन मेजॉरिटी ऑफ द केसेस। कुछ जगह अच्छा माहौल भी मौजूद है। टेक्निकल कॉम्पिटेंस की कमी है, और इम्पर्सनल रिलेशनशिप मैंने आपको बता दिया कि यहाँ पर्सनल रिलेशनशिप पर चीज़ें चलती हैं मेजॉरिटी ऑफ द केसेस के अंदर। फॉर्मल और रिटन कम्युनिकेशन जो है वो इसके अंदर मौजूद होती है, लेकिन हमारे यहाँ इसका भी फुकदान मौजूद है। द नेक्स्ट वन इज़ अ इनफॉर्मल ग्रुप। इट इज़ दैट टाइप ऑफ ग्रुप विच हैज़ नो ऑर्गेनाइजेशन एंड नो रूल्स एंड रेगुलेशन। मेंबर्स आर स्कैटर्ड एंड बिकम यूनाइटेड व्हेन नीडेड, फॉर एग्जाम्पल गपशप, पीपल वॉकिंग इन द बाजार एटसेट्रा। अच्छा, इट्स अप टू द मेंबर ऑफ द सोसाइटी दैट इधर दे वांट टू ज्वाइन और नॉट, इट्स देयर ऑप्शन। करेक्टरिस्टिक्स ऑफ इनफॉर्मल ग्रुप। इनफॉर्मल ग्रुप हैज़ अ लूज डिसिप्लिन एंड ड्यूटीज आर नॉट फिक्स्ड। नो स्टैंडर्ड ऑफ एलिजिबिलिटी फॉर मेंबर ऑफ द इनफॉर्मल ग्रुप। देर आर नो फिक्स्ड ऑब्जेक्टिव्स। इनफॉर्मल रिलेशन होते हैं इनके दरमियान के अंदर। अच्छा, मैं इसकी एक मिसाल देता हूँ आपको। वो मिसाल ये है कि आपका दिल करता है कि आप किसी पार्क के अंदर जाते हैं, उस पार्क के अंदर आप जाएं तो वहाँ आपकी मर्जी है कि किस वक्त आप जाएं और किस वक्त आप ना जाएं, या कोई मेला लगा हुआ है, आपकी मर्जी है मेले में जिस टाइम जाएं और जिस वक्त ना जाएं, तो ये सारी चीज़ें आपके ऊपर डिपेंड करती हैं। मिलर ने डिवाइड किया है अपना नेक्स्ट टू जो टू ग्रुप्स हैं, वर्टिकल एंड हॉरिजॉन्टल। वर्टिकल ग्रुप आर लार्जर इंक्लूसिव ग्रुप सच एज नेशंस, रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशन एंड पोलिटिकल पार्टीज। द हॉरिजेंटल ग्रुप्स आर स्मॉल डिवीजन्स कंसिस्टिंग मेनली ऑफ द मेंबर्स फ्राम द सोशल क्लास, अ ग्रुप ऑफ प्रोफेशनल्स सच एज डॉक्टर्स, टीचर्स एंड इंजीनियर्स। हॉरिजेंटल ग्रुप। द हॉरिजेंटल ग्रुप इंक्लूड्स पर्सन्स ऑफ द सेम स्टेटस। A nation, for instance, is a vertical group which is class represent horizontal grouping. कासी ग्रुप। कासी ग्रुप ऐसा ग्रुप होता है। कासी ग्रुप आर दोज काइंड ऑफ सोशल ग्रुपिंग विच लैक एसेंशियल फीचर्स ऑफ सोशल ग्रुप्स। इन दिस काइंड ऑफ ग्रुपिंग देयर मे बी नो फंक्शनल इंटीग्रेशन अमंग मेंबर्स। देर इज लिटल आर नो स्ट्रक्चर्ड एंड पैटर्न सोशल रिलेशनशिप। दिस काइंड ऑफ सोशल इंट्रैक्शन इज कॉमन इन अर्बन हेट्रोजीनियस सेटिंग।
they characterize individualistic society. Such groups lack meaningful social structure and social interaction. So thank you very much, dear student. If you have any question, you can ask. I mentioned my email address. If you have an issue, then you can contact with me. Thank you very much for your time.